हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। वैसे तो मैं एक स्पोर्ट कार लेने आया हूँ बीबीटी में, कि इधर इंडियन में तो कहीं मिलती नहीं है स्पोर्ट कार। सेकेंड हैंड ले लेता हूँ तो इतनी कम। पहले से बाद में बात करते हैं। कैसी दो चाहिए, स्पोर्ट कार चाहिए ना कैसी चाहिए गाड़ी। वो कहाँ सकते कोबरा। गाइस मुझे साउंड क्वालिटी चाहिए गाइस। पसंद आया, साउंड भी अच्छा देगा।